आयरन मैन कैट प्लीज। ओके लेट्स गो। सबसे पहले तो आपको चले जाना है baselab.io पर, उसके बाद जो है आपको इनेबल कर लेना है सब स्केल को। फिर उसके बाद आपको जो है यहाँ पर टाइप कर लेना है आयरन मैन कैट ऑन मार्स विथ अर्थ इन द स्काई। उसके बाद आपको आकर नीचे पूरे 4 पे क्लिक कर लेना। उसके बाद आपको जो है प्रोटेक्ट पर क्लिक करके डायरेक्ट पे क्लिक कर लेना। कूल।